ओके इस वीडियो के अंदर गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस आप लोग Vivo Y28 5G स्मार्टफोन में गाइस आप लोग वॉल्यूम को गाइस इंक्रीज किस तरह से कर सकते हो। मतलब अगर आप लोग YouTube से सॉन्ग वगैरह सुन रहे हो, मतलब गाना वगैरह सुन रहे हो, मतलब वीडियो ऑडियो वगैरह सुन रहे हो ना, तो गाइस वहाँ पे आपको वॉल्यूम थोड़ा कम कम होता है। तो गाइस आज मैं आप लोगों को ऐसा एक सेटिंग के बारे में बताऊंगा ना, तो गाइस वो गाइस अगर आप लोग ऑन कर दोगे तो गाइस आपका जो वॉल्यूम है वो गाइस गाइस इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों वो सेटिंग क्या है वो गाइस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। सो दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो गाइस जल्द से लाइक करो, इस चैनल को गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्द से सब्सक्राइब करो। और गाइस अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया तो गाइस जल्द से फॉलो करो, इंस्टाग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो दोस्तों ज्यादा बकवास ना करके चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू किया जाए। तो दोस्तों ये रहा मेरे पास Vivo Y28 5G स्मार्टफोन जो कि गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो दोस्तों इसमें गाइस अभी आपको यहाँ पे वॉल्यूम को इंक्रीज करने के लिए क्या करना होगा, इस फोन का जो सेटिंग एप्लीकेशन है गाइस आपको सबसे पहले गाइस क्या करना होगा, ये जो सेटिंग एप्लीकेशन है इसके अंदर गाइस यहाँ पे आपको चला जाना होगा। ये हमारा सेटिंग एप्लीकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद गाइस यहाँ पे आपको सेटिंग एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार का गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और गाइस यहाँ पे मैं आपको और भी एक ट्रिक यहाँ पे बताना चाहूंगा सेटिंग एप्लीकेशन ले आने का। गाइस अगर आप लोग ऊपर से यहाँ पे स्वाइप करोगे ना, स्वाइप करने के बाद गाइस यहाँ पे भी देखो सेटिंग का एक लोगो यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो कि गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। गाइस यहाँ पे आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे तो दोस्तों वही सेटिंग एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुके हैं जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। तो दोस्तों यहाँ पे अभी आपको क्या करना है ना, इस फोन में गाइस अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, गाइस यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको लास्ट में एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा, कहा गया यहाँ पे गाइस एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा गाइस, ये रहा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। उसके बाद यहाँ पे देखो एस कैप्चर, यहाँ पे स्मार्ट मोशन एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पे भी गाइस कुछ इस प्रकार का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइस आप लोग जैसे ही क्लिक कर दोगे ना तो दोस्तों यहाँ पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का जो सेटिंग है इसके अंदर यहाँ पे चला आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फिर से यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद गाइस यहाँ पे देखो एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल रहा है गाइस एक्सेसिबिलिटी नाम करके, जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो एक्सेसिबिलिटी नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइस आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे तो दोस्तों यहाँ पे टॉल बैक कुछ इस प्रकार का यहाँ पे सेटिंग यहाँ पे फिर से यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है ना गाइस, यहाँ पे आपको लास्ट में एक ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाएगा जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो ऑडियो एडजस्टमेंट नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। तो दोस्तों ऑडियो एडजस्टमेंट में ना गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल से यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे ना तो दोस्तों देखो गाइस ये जो ऑप्शन है गाइस आपका फोन में यहाँ पे बंद रहेगा। मैं यहाँ पे ऑन कर चुका हूँ जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे गाइस आपका यहाँ पे बंद रहेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल सा ये वाला जो ऑप्शन है गाइस आपको यहाँ पे इनेबल कर देना है। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे इनेबल कर दोगे तो दोस्तों आपका जो मोनो ऑडियो है वो गाइस क्या होगा आपका फोन में ना इनेबल हो जाएगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपका ऑडियो वगैरह लेफ्ट राइट भी कर सकते हो। गाइस आप लोग एक सॉन्ग प्ले करो उसके बाद ही गाइस यहाँ पे आप लोग यहाँ पे वॉल्यूम को एडजस्ट करो। गाइस अगर आप लोग सॉन्ग प्ले करके यहाँ पे एडजस्ट करोगे तो गाइस आपका फोन में यहाँ पे दिखाई देगा। तो दोस्तों मैं हालांकि सॉन्ग अप्लाई नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट आ जाएगा। और गाइस मैं आपको और भी एक यहाँ पे ट्रिक बताना चाहूंगा, ये जो ऑप्शन ले आने का और भी एक ट्रिक यहाँ पे बताना चाहूंगा। गाइस अगर आप लोग सेटिंग में चला जाते हो ना उसके बाद गाइस सर्च में जाने के बाद गाइस यहाँ पे अगर आप लोग सर्च करते हो मोनो, जैसे आप एमओ एनो यहाँ पे सर्च कर दोगे ना तो दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि गाइस यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो मोनो ऑडियो नाम करके एक ऑप्शन यहाँ पे है जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। यहाँ पे गाइस आप लोग जैसे क्लिक कर दोगे तो दोस्तों वही सेटिंग यहाँ पे आ चुके हैं जो कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो। तो दोस्तों यहाँ से आप लोग इजीली यहाँ पे ऑन ऑफ इजीली कर पाओगे। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग भी गाइस Vivo Y28 5G स्मार्टफोन में आप लोग भी गाइस वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ। अगर हेल्पफुल हो तो इस वीडियो को गाइस अभी लाइक करो और गाइस इस चैनल को गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।